وعواقب الامر نحمده على عظيم احسانه ونير برهانه ونوامي فضله وامتنانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا حالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون حياة طيبة کے عنوان پر یہ آٹھویں تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں. اب صرف اس سلسلے کی دو تقریریں رہ جائیں گی, کل اور پرسوں. بہت کچھ کام تو آج ہی کرنا ہے, اور کل کی حد تک کچھ ضروری نتائج زیر بحث رہیں گے, اور پرسوں کی آخری مجلس کے لیے میں ابھی سے متحیر ہوں کہ میں کیا کر سکوں گا, اس لیے کہ 19 صفر صبح کے 6 بجے سے لے کے نصف شب تک مصروفیتیں ہی مصروفیتیں ہیں, اور ظاہر ہے کہ 6:30 بجے آپ سب ایرانیان میں رہیں گے صبح کے, جہاں مجلس تو کل 10 منٹ ہی کی ہوتی ہے مگر علم و تابوت کی
زیارت چونکہ آپ کے لیے آپ کے بچوں کے لیے ضروری ہے اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ حضرات پابندی کے ساتھ اس مجلس کا خیال رکھیں. اس کے بعد میں نے کچھ سال پہلے اس عمر کو کراچی میں ضروری سمجھا تھا کہ یہاں مجلسوں میں سوزخانی نہیں ہوا کرتی تھی اور عموماً یہ ہوتا تھا کہ وقت دیکھا ممبر پہ چلے گئے. یہ کچھ ہماری تربیت کے خلاف یہ عمر جا رہا تھا اور صحیح معنی میں سوزخانی ذاکری کا وہ جزو اعظم ہے کہ جس کے متعلق صرف میں ایک جملہ آپ کی خدمت میں کہوں گا, وہ یہ کہ ایک منشد حاضر ہوا خدمت باسعادت میں حضرت امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ وسلم. محرم کا مہینہ تھا, منشد کے معنی یہ کہ وہ کہ جو خود شعر نہ کہے بلکہ دوسروں کے اشعار سنایا کرے. اس کا نام بھی دیا ہے صاحب امالی نے, شیخ صدوق نے, وہ نام مجھے اس وقت یاد نہیں ہے. اس نے امام نے اس کو دیکھا, کہا کہ محرم کے دن ہیں, تم کو کوئی مرثیہ یاد ہے؟ کہاں پڑھو. تو اس نے پڑھنا شروع کیا. آپ نے فرمایا نہیں, ایسا نہیں, ایسا نہیں, بلکہ تم اپنے مکانوں میں یا دوسرے منزلوں میں جس لہن سے پڑھتے ہو اس لہن سے پڑھو, کیونکہ اس لہن میں درد ہے. تو یہ نص معصوم ہے سوزخانی کے متعلق کہ لہن سے پڑھا جائے. اب اگر اس کے باوجود کسی کو اتنا دخل ہو فن میں کہ وہ فرق پیدا کر سکے کہ لہن کہاں تک ہے, گانا کہاں سے شروع ہو رہا ہے, تو اس کو اختیار ہے کہ وہ سوزخانی نہ سنے, ورنہ ہمارے ان تمام فلسفیانہ بیانات و افکار سے زیادہ عظمت سوزخانی کی ہے کہ جس میں بین سنائے جاتے ہیں اور جس میں دل چاہتا ہے کہ انسان جی بھر کے رو لے. اور پھر یہ اس لیے زیادہ اہم ہے کہ ہماری تقریر کسی کو یاد نہیں رہتی, مگر مرثیے کے بند بچوں کو یاد رہ جاتے ہیں, لڑکیوں کو یاد رہ جاتے ہیں, عورتوں کو یاد رہ جاتے ہیں. گھر کا کام کاج کرتے کرتے کبھی کبھی جب خیال آیا تو اسی طرح سے پڑھنا شروع کر دیا, گنگنانا شروع کر دیا, عبادت کی عبادت ہوتی رہی, کام کا کام ہوتا رہا. تو آپ نے دیکھا کہ یہ ایک ایسا اچھا فریضہ ہے کہ جس فریضے پر میں زیادہ زور دیتا ہوں. 19ویں سفر کو ہم نے سوزخانی کی مجلس آپ لوگوں کے لیے معین کی, فقط اس لیے کہ کراچی کے تمام تو خیر کیا پڑھیں گے, بل جتنے بھی سوزخان ممکن ہو سکیں جمع ہوں اور وہ پانچ پانچ منٹ آپ کو مستفید کریں, سنیں, آپ بھی ان کو سنیں. تو اذاخان زہرا ہی میں یہ انتظام ہے کہ ایرانیان کی مجلس کے فوراً بعد یہ مجلس شروع ہو جائے گی. ظاہر ہے کہ اس روز چھٹی کا دن نہیں ہے, مگر میں نہیں سمجھتا کہ سب کے سب جاتے ہیں دفتروں کو, میں نہیں سمجھتا کہ سب کے سب دفتروں کو جاتے ہیں. جو جاتے ہیں جائیں, مگر جو نہیں جاتے ہیں, جو اور کاروبار کرتے ہیں, جو تجارت کرتے ہیں, ان کے لیے تو لازم ہے کہ کم از کم اتنے اہم دن کو صحیح طور پر
सर्व करने की कोशिश करें तो जाहिर है कि 1 बजे तक की मस्जिद खत्म होगी और फिर उसके बाद 3 बजे 3:30 बजे या इससे कुछ ज्यादा ही 4 बजे समझ लीजिए मार्टिन रोड में मैंने वादा कर लिया है वहां आलम उठेगा और वहां 10-12 मिनट बसाया पाऊंगा और फिर आखिरी मजलिस यहां है। तो मैं इसलिए ये यकीन से नहीं कह सकता हूं कि मैं परसों की तकरीर कैसे कर सकूंगा। बहरहाल मेरी जिम्मेदारी है और आखिरी तकरीर है, मुझे इस उन्वान पर कुछ ना कुछ कहना जरूर है। और आज की हद तक मुझे मैंने जैसा कह किया जितनी अहम तरीन बातें इस उन्वान पर कहनी है वो मैं आज ही कहूंगा बशर्ते कि आप हजरात तवज्जो से सुनें। सबसे पहला बुनियादी मसला यह है कि कायनात की खिलकत मुकम्मल नहीं हुई है। कायनात की खिलकत मुकम्मल नहीं हुई है, हर आन कायनात बन रही है, हर आन बन रही है, खून के नए जर्रे हर आन बन रहे हैं, आप समझ रहे हैं, और इसी तरह से हर आन आपके जिस्म में ऐसी ताजगी आती है कि 6 बरस या 7 बरस के बाद तो वो पुराना जिस्म का नक्शा भी बाकी नहीं रहता, इतना तगय्युर हो जाता है। यह कायनात तभी नातमाम है शायद, क्या रही है दमा दम सदाए कुन फयकुन। यानी बराबर आवाज आ रही है कुन फयकुन, कायनात नातमाम है, बन रही है, बन रही है, बन रही है। इसलिए कि जिस शय को बनाया है मकसद के लिए बनाया है, हुसूल मकसद तक तरबियत होगी, रुबूबियत जारी है, इसलिए शय को कमाल तक पहुंचना है, शय को कमाल तक पहुंचना है। और जहां कमाल पर शय पहुंच जाए जाहिर है कि उस दिन यह समझा जाएगा कि अब बेहतरीन वक्त है उस इल्म के इजहार का जिसको इल्मुस्साह कहते हैं। वह इंदहू इल्मुस्साह, उसी की इंदियत में है कयामत का इल्म कि वो कब आए। मगर यह है कि यह पहली मंजिल कि यह कायनात तभी नातमाम है शायद, क्या रही है दमा दम सदाए कुन फयकून, हर वक्त दुनिया बन रही है। यह शेर तो इकबाल का था नहीं, कुरान मजीद की आयत सुनिए, इरशाद हुआ अफ़ाइना बिल खल्क अव्वल बल हुम फी लब्स मिन खल्क जदीद। क्या तुम ये समझते हो कि खिलकत अव्वल में हम फंस गए? नहीं, उनको खल्क जदीद में शक है। बल हुम फी लब्स मिन खल्क जदीद, उनको खल्क जदीद में शक है, हर आन खिलकत है, हर आन खिलकत ताजा है, हर आन एक नया हुक्म है, हर आन एक नई आवाज कुन है, हर आन एक तामील हुक्म है, और इस तरह से इफाजा और कबूल दोनों हालतों में यह दुनिया मुसलसल तरक्की के मदारिज पर गामजन है। तो इस तरह से हयात और हयात पैहम, हयात और हयात मुसलसल, हयात मुसलसल के जहां जदीद उलूम ने
तो इतना इजाफा कर दिया कि लोगों को परेशान कर दिया। बीमारों के लिए खून मांगते हैं और लोग जाके खून दे देते हैं, तो खून देने वाले डरते हैं कि हमने एक बोतल खून दिया। तो उसने आहिस्ता से चुपके से कान में कहा, तुमको कुदरत का तमाशा नहीं मालूम, दो बोतल खून आ गया। आगे कैसे आया ये खबर ही नहीं। मगर ये कि मुसलसल खिलकत है, मुसलसल खिलकत कि एक चीज खो गई तो दूसरे ने दूसरी चीज को पा लिया। बहरहाल इसी तगो दाव के आलम में एक मंजिल है मौत, इसी तगो दाव के आलम में एक मंजिल है मौत। और मौत शायद पहले आप सुन चुके, आदम हयात नहीं है, हयात को मादूम करने वाली शय नहीं है, मौत एक जायका है, एक जायका है। कुरान ने जो तारीफ की वो सिर्फ यही कि मौत का मजा चखना है, यानी जहां से इंसान के तसव्वुरात बदले, अफकार बदले, सोचने के तरीके बदले, तो ऐसी मंजिल पर खुद मौत एक नई जिंदगी की राह खोल देती है, एक नई जिंदगी की राह खोल देती है। इस सिलसिले में अब इकबाल के मुसलसल 14 शेर सुनिए, मैं तर्जमा करूंगा, और चूंकि फलसफा है इसलिए जहां जरूरत पड़ेगी समझाने की समझाऊंगा। इकबाल कहते हैं, बंदे हक ज़ैगमो आहू सुमर्ग, अल्लाह का बंदा शेर है और मौत हरन है। बंदे हक ज़ैगमो आहू सुमर्ग, एक मकाम अज सद मकाम उस मर्द, मर्द हक के 100 मकाम तो मदारिज हैं, उसमें से एक दर्जा मौत है। किस मंजिल पर गुफ्तगू हुई है, एक मकाम अज सद मकाम उस मर्द, 100 मकाम पे उसको जाना है, तो उसमें से एक दर्जा मौत भी है, एक मंजिल है। बंदे हक ज़ैगमो आहूस मर्द, एक मकाम सद मकाम, यह इकबाल की खास फिक्र है। ये एक मकाम सद मकाम उस मर्द अमीरुल मोमिनीन के लिए लफ्ज़ कर्रार के माना करते हुए इकबाल ने कहा था एक जगह, मी शनासी मानिए कर्रार चीज, कुछ खबर है कर्रार के माने क्या है, इन मकामी अज मकामात अली, ये अली के मकामात में से एक दर्जे का नाम है। मी शनासी मानिए कर्रार चीज, इन मकाम अज मकामात अली, अली के मकामात में से एक मकाम का नाम है कर्रारी। तो इस मकाम पे उन्होंने कहा, बंदे हक ज़ैगमो आहू सुमर्ग, एक मकाम
صد مقام اوس مر. پہلے مصرے کو یاد رکھیے کہ اللہ کا بندہ شیر ہے اور موت آہو ہے, ہرن ہے. کیا ہوتا ہے؟ می فطر بر مرگ ان مرد تمام, وہ کامل انسان موت پہ حملہ کرتا ہے. ہم جو شاہینی کہ افتد بر حمام جیسے عقاب کبوتر پہ گرے. جیسے عقاب کبوتر پہ گرے می فطت بر مرگ ان مرد تمام, ہم جو شاہینی کہ افتد بر حمام جیسے عقاب کبوتر پہ حملہ کر دے. یہ اس طرح سے حملہ کر دیتا ہے, موت پہ حملہ کرتا ہے. کرتا پہن کے لڑ رہے تھے لیلۃ الحریر میں, صرف پیراہن, زرہ بھی اتار دی تھی. تو مالک نے پوچھا, مولا زرہ اتار دی کا کیا پرواہ ہے, آج میں موت سے واقع ہو جاؤں یا موت مجھ سے واقع ہو جائے؟ آپ نے دیکھا بندہ حق موت پہ حملہ کرتا ہے یا میں موت سے واقع ہو جاؤں یا موت مجھ پہ واقع ہو جائے, مجھے کیا پرواہ کیا ہے. اور عجیب بات ہے, موت اگر واقع ہو جاتی ہے یا یہ موت سے واقع ہو جاتے ہیں تو دونوں حالتوں میں حیات ہے نا. آج تک زندہ ہے, یہ یا علی کی جو آوازیں بلند ہیں وہ حیات ہے نا. بندہ حق زیغم و آہوست مرک, ایک مقام از صد مقام اوست مرک, می فتت بر مرگ ان مرد تمام, ہم جو شاہینی کہ افتت بر حمام جیسے عقاب کبوتر پہ گرے, اس طرح بندہ حق موت پہ حملہ کر دیتا ہے. اس کے بعد ہی کہا, ہر زمان میرد غلام از بیم مرگ, اور غلام کا عالم یہ ہوتا ہے کہ ہر آن موت کے ڈر سے مرے چلے جا رہا ہے. جو غلام ہوتا ہے اس کو بیم مرگ کھائے جا رہا ہے, موت کے ڈر سے ہر آن مر رہا ہے. زندگی پورا حرام از بیم مرگ, اس کی زندگی حرام ہو گئی ہے, جی نہیں سکتا. یعنی بندہ حق موت سے ڈرتا نہیں, مگر جہاں حر ہو غلام ہو اس کو ڈر ہے موت کا. ہر زمان میرد غلام از بیم مرگ, زندگی اورا حرام از بیم مرگ, اس کی زندگی خوف مرگ سے اجیرن ہو جاتی, پریشان کن ہو جاتی. اس کے بعد کہتے ہیں بندے آزاد را شان دیگر, مگر آزاد بندے کی شان ہی اور ہے. اب دیکھیں یہ ایک مصرع ہے جس مصرعے کو میری پوری تقریر سے ربط ہے, بندے آزاد را شان دیگر. بندہ آزاد کی شان اور ہے, مرد اورا می دہت جانے دیگر, موت اس کو ایک نئی جان دیتی ہے. مرد اورا می دہت جانے دیگر,
एक नई जान अता करती है। बंदा ये आजाद रहो शाने दिगर आजाद मर्द के लिए एक नई शान है। मैंने मुहर्रम की तकरीरों में एक खास जुमले को नकल किया था हुसैन इब्ने अली के, और बड़ा अहम जुमला है, बड़ा अहम जुमला है। कभी फजाइल के मौके पे सुन लीजिए, कभी मसाइब के मौके पे सुन लीजिए, वो अजीब जुमला है। जब लड़ते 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 रोज आशूर हुसैन इब्ने अली थक गए तो बेख्तियार कहा कि इन लम यकुम दीन मोहम्मद इल्ला बिकत्ली, अगर आज ये मोहम्मद का दीन बच नहीं सकता बगैर मेरे कत्ल के, या सुयूफ व खुजीनी आए तलवारों मेरे टुकड़े टुकड़े कर डालो। या सुयूफ व खुजीनी तलवारों मेरे टुकड़े टुकड़े कर डालो। किसी और की जबान से निकला है तारीख आदम व आलम में ये जुमला, अगर दीन मोहम्मद वजूद मेरे कत्ल के और किसी चीज से बाकी नहीं रह सकता तलवारों मेरे टुकड़े टुकड़े कर डालो, खुजीनी मुझ पर हमला कर दो। बंदे आजाद रहो शाने दिगर मर पूरा उम्मीद हक जाने दिगर मौत उसको एक नई जान अता कर। बुग़्ज़र अज़ मर्गी के सादत बाओ लहद, अरे उस मौत को छोड़ जो लहद की कैदी है। ये जुमले हैं याद रखने की बातें हैं। बुग़्ज़र अज़ मर्गी छोड़ो उस मौत को के साज़द बालहद, जुन के इन मरगस्त मर्गे दामो दद, ये हैवानों की मौत है, ये जानवरों की मौत है, ये चौपायों की मौत है कि मिट्टी में मिल जाए। बंदा हक हजत यज़दान पाक और हक का बंदा अल्लाह से मांग रहा है उन दिगर मर्गी के बरगर दर्द खाब, उस मौत को मांगता है जो मिट्टी में नहीं मिलाती बल्कि मिट्टी से बुलंद होकर आलम नूर की तरफ जाती है। बंदे हक आहद जज्दान पाओ उन दिगर मर्गी के बरगर्दत जिखाओ। ये इकबाल हैं, इकबाल को पढ़ रहा हूं। सुनने वाले हजरात जरा गौर से सुने के फलसफा कहां जाके खत्म हो रहा है। बुग़्ज़र अज़ मर्गी के सादत बालहद, जुन के उन मरगस्त मर्गे दामो दद मालूम है चौपाए जानवर, ये जानवरों की मौत है। जानवर मर गया मिट्टी में दबा दिया, नहीं इस मौत को छोड़ो। बंदे हक आहद यज़दान पाक उन दिगर मर्गी के बरगर्दा दिखा, अल्लाह का बंदा वो मौत चाहता है जो मिट्टी से फिर पलट के चले। मिट्टी में लिटाते जरूर है बस उतनी देर के लिए, और फिर वहां से वो पलटा, फिर वहां से लौटा। उन दिगर मर्गी के बरगर दर्द खाक, उन दिगर मर्ग इंतहाए राहशाह, वो मौत मांगता है जो राहशाह की इंतहा है। आखिरी तकबीर दर जंगा है शौक, शौक की जंगाह में वो आखिरी तकबीर की आवाज है, उस मौत को मांग रहा है।
بندے حق حضر یزدان پاک ان دیگر مرگی کے برگردد رقاق ان دیگر مرگ انتہائی راہ شوق آخرین تکبیر در جنگاہ شوق آخرین تکبیر در جنگاہ شوق جنگ شاہان جہاں غارت گریز جنگ شاہان جہاں غارت گری جنگ مومن سنت پیغمبری بادشاہوں کی جنگ غارت گری ہے اور مومن جب جنگ پہ آتا ہے تو سنت پیغمبری ہے جنگ شاہان جہاں غارت گری جنگ مومن سنت پیغمبری گرچہ ہر مرگ است بر مومن شکر تارے تو مومن کے لیے وہ شہد سے زیادہ شیریں ہیں گرچہ ہر مرگ است بر مومن شکر مرگے پورے مرتضی چیزیں دیگر لیکن علی کے بیٹے کی موت کچھ اور ہے آپ نے اب کوئی اور معنی کر رہے پورے مرتضیٰ کے تو اختیار ہے گرچہ ہر مرگ است بر مومن شکر مومن کے لیے ہر موت شیریں ہے مرگ پورے مرتضیٰ چیز دیگر ان کے حرف شوق با اقوام گفت اس نے سارے اقوام عالم کو ایک پیغام دیا حسین نے ایک پیغام اور وہ ایک پیغام یہ ہے اس کی میں پہلے شرح کر دوں پیغمبر نے ارشاد فرمایا تھا لا رہبانیت فی الاسلام اسلام میں رہبانیت نہیں ہے راہب بن کے نہیں رہنا ہے یعنی انسان بیوی بچوں سے قطع تعلق کر کے یا علائق دنیا سے کٹ کے یا اپنی ذمہ داریوں کو چھوڑ کے یا سب سے رشتہ کاٹ کے پہاڑ پہ جا کے زندگی بسر نہیں کر سکتا یہ اسلام میں جائز نہیں ہے حرام ہے لا رہبانیت فی الاسلام اسلام میں راہب بننا نہیں مگر اقبال کہتے ہیں کہ حسین نے جو پیغام دیا وہ یہ تھا کہ ان کے حرف شوق با اقوام گفت جنگ را رہبانیت اسلام گفت کہ اسلام میں رہبانی جو جائز ہے وہ جہاد ہے اسلام میں جو رہبانی جائز ہے وہ جہاد ہے بیٹے کو چھوڑا بیوی کو چھوڑا گھر کو چھوڑا دار کو چھوڑا پیغمبر نے رہبانیت کو منع کیا تھا حسین نے کہا آؤ جہاد میں یہ ہے رہبانیت ان کے حرف شوق با اقوام کو جنگ را رہبانیے اسلام کو او بے خون خود خرید ان نقطہ را حسین نے اپنا خون دے کے اس راز کو پایا ہے کس ندانت جو شہید ان نقطہ رہا سوا شہید کے کسی کو یہ نقطہ معلوم نہیں ہے کہ حیات کیسے ملتی ہے حیات طیبہ حیات طیبہ تو میں کل آیت پڑھ رہا تھا لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاءن عند ربہم یرزقون گمان نہ کرو کہ اللہ کی راہ میں مرنے والے مردہ ہیں نہیں وہ زندہ ہیں زندہ ہیں رزق پا رہے ہیں آگے بڑھ کے کہا والذین ہاجروا فی سبیل اللہ ثم قتلوا او ماتوا وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں ہجرت کریں وہ قتل ہو جائیں یا مر جائیں لیرزقنہم اللہ رزقا حسنا خدا ان کو بھی رزق حسن دے گا تو شہید کو بھی رزق حسن مرنے والے کو بھی رزق حسن
तो आपने देखा कि मौत को शहादत का मर्तबा दिया, मौत को शहादत का मर्तबा दिया। उसी के लिए कल मैं इस्तदलाल के तौर पे कह रहा था, यही इरशाद हुआ कि जो इनकी मोहब्बत में मर जाए, माता अला हुब्बे आला मोहम्मदिन माता शहीदा, जो मर जाए आले मोहम्मद की मोहब्बत में वो शहीद मरता है। मैं पूरी रिवायत नहीं पाऊंगा इसलिए कि इसमें 12 या 14 टुकड़े हैं, 12 या 14 टुकड़े हैं। मम्मा ताला हुब्बे आल मोहम्मदिन माता मकफूरा, मम्मा ताला हुब्बे आल मोहम्मदिन माता ताइबा, मम्मा ताला हुब्बे आल मोहम्मदिन माता कमन वुलेदा मिन बतने उम्मे। इसको साहेब कश्याफ ने लिखा सूरह शूरा की तफसीर में, इसको मोहियुद्दीन अरबी ने लिखा अपनी तफसीर में, और इसी को वाज़े तौर पर अमीरुल मोमिनीन ने नहजुल बलागा में बयान किया। कलामे इमाम नहजुल बलागा में कहा कि अगर एक जुमला उसमें ज्यादा है नहजुल बलागा में, आरिफन बेहक़ ही, जो उसके हक का आरिफ होके मर जाए वो शहीद, जो हो उसके हक का आरिफ होके मर जाए वो शहीद है। शहीद गवाह, शहादत गवाही, गवाही बगैर इल्म के नहीं है, बगैर इल्म के नहीं है। जाहिल शहीद नहीं होता। अजीब मंदिर, जाहिल शहीद नहीं होता, जो शहीद होता है वो आलिम है। वो कोई भी हो, जौन हो, गुलाम गुजर गफारी हो, हुर हो, हुर का गुलाम हो, शहीद हो गया, शहीद हो गया, अब इल्म आ गया, अब शहादत दे सकता है, अब गवाह बन सकता है, अब इल्म मिला है। तो ऐसी मंजिल पर जिसको शहादत में असर होती है उसको इल्म अता कर, और जिसको शहादत में असर होती है उसको क्या कहते हैं आप? अस्सलामु अलैका, अस्सलामु अलैका यब्न रसूलिल्लाह वो अलल अरवाहिल्लती हल्लत दफना, और मौला उन रूहों पर सलाम जो तेरे आस्ताने में तहलील हो। उन रूहों पर सलाम जो तेरे आस्ताने पर तहलील हो गई थी। वो जौन भी है, हुर भी है, जुहैर भी है, हबीब भी है, हबीब का गुलाम भी है। कौन कहां से आया? वहां एक नसरानी भी है, वो जानवरों का मुआलिश था, मगर जब उससे उमर साद ने आखिरी मरतबा बुला के कहा इधर आ नसरानी, वो देख वो एक जख्मी पड़ा हुआ है, ये खंजर ले जा उसको कत्ल कर दे। उसने कहा क्यों? मैं इस काम के लिए तो नहीं आया था, और जिन्होंने जख्मी किया वो कत्ल नहीं कर सकते। कहा वो लोग घबरा रहे हैं। कहा क्यों घबरा रहे हैं? कहे समझते हैं कि शायद कोई बात हो जाए ऐसी, कोई बला आ जाए, कोई नागहानी आफत आ जाए। नजदीक जाके साहिब रियाज ने लिखा, नजदीक जाके पूछा कि मैं सुबह से तुझको देख रहा था जख्मी, तूने लाशों पे लाशें उठाई हैं, वो जो जवान बेटे की लाश पे तू गया उसका वास्ता तू कौन है? फमा अजाब अलैहिस्सलाम, आका ने जवाब नहीं दिया। कहा जख्मी, वो जो दरिया के किनारे जाके तू तड़प रहा था जिस भाई की लाश पर, उसका वास्ता बतला तू कौन है? फमा अजाब अलैहिस्सलाम, आका ने जवाब नहीं दिया। एक मरतबा मुड़ के देखा, देखा बार बार एक पर्दा उठ रहा है, गिर रहा है।
तो अयो हल गरीब मैं तिलकिल मुकद्दरा इस बीबी का वास्ता, इस बीबी का वास्ता कौन है? तो बेख्तियार का अल्लाह मोहम्मद अनिल मुस्तफा, मोहम्मद मुस्तफा का बेटा हूं। उसने वहीं से खंजर लेकर एक मरतबा लश्कर पे हमला कर दिया। वो नसरानी शोहदा में है, हमारा सलाम उस नसरानी पर, हमारा नहीं इमाम जमाना का सलाम, इमाम सादिक का सलाम। वलल मुस्तशहदीना बैना यदाइक, और उन शहादत तलब करने वालों पर जिन्होंने तेरे सामने जाने दी, रूहें तहलील हो गई। किसी का दामन थाम लो, किसी का दामन थाम लो, जिंदगी ही जिंदगी है। वो नसरानी की जिंदगी है, नसरानी की जिंदगी है। जब लड़ते लड़ते गिर पड़ा तो उसने आवाज दी, ए गरीब, मैं सुबह से देख रहा था कि जब तेरा कोई यावर और नासिर मारा जाता तो तू दौड़ के उसके लाशें पर जाता। ए गरीब, अब तुझ में तो इतनी ताकत नहीं है, तो बेख्तियार मेरे मौला की आंखों से आंसू जारी। कि मैं अपने दोस्त की मदद न कर सका, हयात मिले नसरानी को, हयात दरबार में रसूल जालूत को हयात मिली। यहूदियों का आलिम था, वो नसरानी था, ये यहूदियों का आलिम। इसने आगे बढ़ के कहा, सारे हुसैन उठा लूं? कहा क्या करेगा? कहा एक बोसा लूंगा। कहा क्या फायदा होगा? कहा मोहम्मद के नवासे का सर। यजीद तुझे शर्म नहीं आती? मोहम्मद की बेटी का बेटा है, ये तो नवासा है, तुझे शर्म नहीं आती? उसने कहा कत्ल कर दो। पलट के कहा, मुझ बुढ़े को कत्ल से डराता है? जिंदगी अब पैदा हुई, मरगूरा मीदे हद जाने दिगर, एक नई जिंदगी मिली। पलट के कहा, हां कह दे जल्लाद को के ज़िबह करे, सर के रुखसार पर रुखसार रख के कहा, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। मैं गवाही देता हूं कि खुदा एक, जिंदगी मर्ग हूरा मी देहत जाने दिगर, मर्ग मौत एक नई जिंदगी अता करती है। बस आज मेरी तकरीर यहां खत्म हुई, मैं सिलसिले कलाम को आगे बढ़ाता हूं। शाम में इनकलाब आ गया एक मौत से, शाम में इनकलाब आया एक मौत से, और सुबह हुई तो तमाम शहर की औरतें जिंदान के दरवाजे पे जमा हो गए, जिंदान के दरवाजे पे जमा, और एक ने दूसरे से आहिस्ता आहिस्ता कहना शुरू किया, वो बच्ची नहीं आई बाहर, वो बच्ची बाहर नहीं आई। जब बहुत देर गुजरी तो जिंदान बान से पूछा, वो बच्ची क्यों नहीं आती? उसने कहा, वो बच्ची तो रात को मर गई, वो बच्ची रात को मर गई। जना ने शाम ने एक मर्तबा नौहा शुरू किया, कैद खाने के अतराफ हुसैन की मजलिस शुरू हुई। अपने शौहरों को बुलाया और बुला के कहा,
दरवाजा खुलवा दो, हम अपनी शहजादियों को पुरसा देंगे। यजीद घबराया का खोल दो जिंदान को, मरगूर हमीद हद जाने दिगर। मौत ने एक नई जिंदगी दी, मौत ने एक नई जिंदगी दी। और का दरवाजा खोल, दरवाजा खोल दिया, औरतें आके कदमों पर लौटने लगी। शहजादियों हमको माफ करो, हमने पहचाना नहीं था, ये फातिमा की बेटियां हैं, ये मोहम्मद की नवासियां, यहां हमने पहचाना नहीं था, हमको माफ करो, हमको माफ करो। तो बेअख्तियार अली की बेटी ने कहा कि हां तुमको तो हम माफ करेंगे, मगर जाके अपने शौहरों से कहो कि हमारे अजीजों के सर लाएं, हमारे अजीजों के सर लाएं, और जाके हाकिम से कहो कि अली की बेटी अब भाई का मातम करे, और वहां से एक मरतबा सिलसिले कलाम याद रखिए, मुझे अरबईन तक जाना है, वहां से एक मरतबा शुक्का सुल्तानी आया, आबिद बीमार के नाम के फरजंद रसूल आपको बुलाया है। आबिद बीमार पहुंचे, कहा हद्दाद को बुलाओ, लोहा काटने वाले को बुलाओ, पांव की जंजीरें काटी गईं, गले से तौख निकाला, एक सफेद चादर का पर्दा बांध दिया गया, और का फरजंद रसूल जरा फूफी को बुलवा लीजिए, जरा फूफी को बुलवा लीजिए। शहजादियां भी दरबार में आई तो पर्दे के साथ आई, और उसके बाद एक मतवा यजीद ने इब्ने मरजाना को बुरा कहा और कहा कि सब कुछ उबैदिल्लाह इब्ने जियाद ने किया और जो कुछ हुआ गलत हुआ, आप शौक से वतन जाए, मगर एक बात, एक बात वो ये कि मैं आपकी खिदमत क्या करूं, मैं आपको क्या दूं। तो एक मर्तबा शहजादी जैनब की आवाज आई, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए। कहा खून बहा ले लीजिए, दियत ले लीजिए, इस्लाम में है। आपने कहा कयामत के दिन मेरे नाना को देना, कयामत के दिन मेरे नाना को देना खूबा। कहा शहजादी कुछ तो लीजिए। कहा मैं मांगूंगी एक चीज, मांगूंगी, आई हूं इसीलिए एक चीज मांगूंगी। मुझे कि जरा लूटा हुआ असबाब तो ला, लूटा हुआ असबाब लाया गया, तो सबका सामान था, किसी की रिदा थी, किसी के गले की जंजीर थी, किसी की कान की बालियां थी, किसी के सर की चादर थी। सबको हटा के एक मर्तबा एक खून भरा कुर्ता उठा लिया। यजीद ने कहा शहजादी क्या करोगी? कहा मां की वसीयत है कि ज़ैनब जब मदीना आना तो मेरे हुसैन का कुर्ता ला। खुदावंदा हमको कामिल ईमान, हमारे हवाइज दीनी दुनियावी बरलाओ, मिल्लत को मुत्तहिद कर, ममलकत को मुस्तहकम फरमाओ, ताजील फरमाओ।